हेलो गाइस, जय श्री देव। आप लोगों को वेलकम टू मिनी व्लॉग। सो गाइस, गुड्डू मुझे ऑफिस से कॉलेज लेके सॉरी कॉलेज से क्या ऑफिस से घर लेके आ रहा था। शाम को कॉलेज तो गोलू जाती है। मैं घर आई, घर आने के बाद है ना, मैं सुबह रिंग भूल गई। मेरी रिंग पहन के जाती हूँ मैं डेली, तो मैं क्या करती हूँ, किनी में लगाती हूँ तो खोल देती हूँ। तो मैं भूल गई और फिर 500 रुपये मिल गए मेरे को घर आते ही आज तक, क्योंकि है ना पापा से मैंने बोला था पापा मेरे को 1200 रुपये चाहिए, मेरे को कुछ भी नहीं पता, मेरे को ज़रूरत है। तो पापा मुझे 500 रुपये दे दिए, 700 रुपये बाद में देंगे। तो 22 क्या सॉरी गाइस, आज उल्टे शब्द हो रहे हैं। और ये गुड्डू मेरा हॉटस्पॉट लेके चला रहा है